गाँव मेट्रो स्टेशन। भैया ये लोकेशन ओ भाई देख सकते हो ये रेलवे जाने के लिए बाप रे बहुत क्या है, देख सकते हो ये भागते हुए। क्या हो गया भाई इनका, बाप रे ऐसे दौड़ते आ रहे हैं भाई ये लोग। फिर तो मैं फिर बहुत है भाई रेल में जाने के लिए। देख सकते हो कैसे कैसे दौड़ के आते हैं लोग। अरे गरीब का होता ना बस बाय बाय टाटा। टाटा जाने लगे ट्रेन। चले जा तू भी चले जा कर धीरज मन्ना कर रहा देख सकते हो।
5 मिनट रुकी यार रेत यहाँ पे 15 में आई तो नीचे हुआ है खाना खाए वहाँ खाए टाटा बाय बाय वहाँ फंस गए रुक गई क्या चली गई है टाटा बाय बाय